शाहरुख। हाँ, क्या बात होगी बताओ। भैया मुझे दवाई ला के दे दे। क्यों लाके दूं दवाई है? क्यों? पहले प्रॉपर्टी मेरा नाम करो, उसके बाद लाके दूंगा तुम्हें मैं दवाई। अरे मेरे बेटे ये सब तेरा ही तो है मेरे मरने के बाद। अरे मुझे तो जीते जी करवानी है ना। अरे बेटा मैंने कल रात से कुछ खाया नहीं, खाना तो खिला दे कम से कम। अरे क्यों खिलाऊं खाना? खाना भी तभी खिलाऊंगा जब प्रॉपर्टी मेरे नाम करोगे। तेरे अंदर शर्म नाम की चीज नहीं है। तुझे पाल पोस के इतना बड़ा घर दिया और तू प्रॉपर्टी के मारे मर रहा है। जो ऊपर वाले फ्लोर पे एक अटैची में प्रॉपर्टी का कागज रखे हैं, मैं साइन करता हूँ, जा लेकर आ। ये बुड्ढे ने यहाँ डाल रखे अटैची, कभी किसी को शक ना हो। सांप! हाँ भाई हो गई प्रॉपर्टी नाम। लालच में ये भी नहीं दिख रहा बाप जी रहा है या मर रहा है। अबे तूने मुझे पैदा करा या मैंने तुझे करा था?